बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो फ्रेंड्स, फजल करम से अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। आज मैं बनाने चाह रही हूँ मश्ताल दाल की रेसिपी। क्या है ये, मैंने दाल 1 कप ली है दाल का, और मैंने इसको पानी से भिगो के रखा हुआ था ताकि बाद में बहुत मज़े की बनती है। और ये मैंने बारीक कटा हुआ एक छोटा सा अदरक लिया है, ऑनियन, और ग्रीन चिली चना अदरक, हरा धनिया मैंने लिया है, सब्ज़ धनिया, और हाफ कप ऑयल, और एक अदर टमाटर, और चंद लहसुन को मैं बाद में पीसूँगी, और साथ जिंजर भी। तो ये मैंने गरम मसाला लिया है, हाफ़ टी स्पून, रेड चिली हाफ़ टी स्पून, और हल्दी हाफ़ टी स्पून, नमक हाफ़ टी स्पून। चलिए अब सबसे पहले मैं ऑयल डालूँगी देगची में। अब हम सबसे पहले प्याज डालेंगे। अब हम इसमें प्याज थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसमें हमने लहसुन और जिंजर का पेस्ट डालेंगे, 1 स्पून। अब हम इसको 7 चमचे को हिलाते जाएंगे ताकि ये जले नहीं और इसका फिर दाल में जला हुआ टेस्ट ना आए। अब हम लहसुन और प्याज को दोनों को ब्राउन करेंगे। अब हम इसके साथ ग्रीन चिली ऐड करेंगे, ये भी साथ साथ फ्राई हो जाएगी। अब हम लहसुन गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसमें हम सारे मसाले ऐड करेंगे। सब 1 टीस्पून है, और थोड़ा सा साथ पानी ऐड करेंगे। और अब हम जो हमने टमाटर ग्राइंड किया वो बीच में डालेंगे, टमाटर का पेस्ट। ये मैंने 1 अदर टमाटर लिए, इसका मैंने पेस्ट बना लिया था। अब हम इस मसाले को 2 मिनट तक भूनेंगे। माशाल्लाह अब हमारा मसाला रेडी हो गया। अब हम इसमें दाल डालेंगे। अब इसको इसी मसाले में मिक्स करेंगे।
अब हम इसको थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के भूनते जाएंगे ताकि ये साथ लगे नहीं, जले नहीं। अब हम इसमें 1 कप पानी का ऐड कर देंगे ताकि ये पानी में गल जाए। अब हमारी दाल रेडी हो गई है माशाल्लाह। इसको खड़ी दाल भी बोलते हैं, धबा दाल भी दाल तैयार हो गई है। ये देखें ऑयल इसका दाल से बाहर ऊपर ऊपर आ गया है कि ये दाल रेडी हो गई है और पानी इसका खुश्क हो गया है। अब हम इसके ऊपर कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, हमारी डिश रेडी हो गई है माशाल्लाह, बहुत अच्छी रेडी हुई है। खड़ी दाल इसको बोलते हैं, मैंने आज खड़ी दाल बनाई है। और मसालेदार चटपटी दाल और बहुत मज़े की। फ्रेंड्स, कमेंट कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए। मेरी वीडियो को शेयर करना और सबसे पहले लाइक करना और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़, बाय।